अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम आपको आज एक बड़ा ही ख़तरनाक वीडियो दिखाने जा रहे हैं जो कि बिल्कुल आज का है। आज रात का है थर का। थर के मुख्तलिफ़ इलाकों में आसमानी बिजली ने बहुत ही खौफनाक मनाजिर दिखाया और उसके साथ बड़ी खुशखबरी ये थी कि थर के मुख्तलिफ़ इलाकों में जो है पानी की शदीद कमी थी। उसके अलावा फसलें भी सूख रही थी, बारिशों की शदीद ज़रूरत थी। तो अल्लाह ताला एक मरतबा फिर थर के ऊपर राज़ी हुआ है। तो मज़ीद अपडेट आपको बताते हैं उससे पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें, हमारा थर न्यूज़ यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें। मैं बहुत ज़्यादा मेहनत करके आप लोगों के लिए वीडियोस बनाता हूं। आप लोग प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपका एक सब्सक्राइब जो है मेरे लिए बड़ी एजाज़ की बात होगी। जी हाँ दोस्तों, इस वक्त आपको आज डेट बता दें, आज है 23 अगस्त 2021। आज रात जो है रात आने वाली बारिशों ने जो है सिंध के इलाके थर में बहुत ही अच्छी बारिशें बरसाई है। उसके साथ आसमानी बिजली भी बहुत ही ज़्यादा थी, बहुत ही खौफनाक थी, काफ़ी सारा खौफ भी फैला हुआ था। खौफ के साथ बड़ी खुशखबरी थी हमारे लिए, हम जो खुश हो रहे थे एक तरफ से क्योंकि एक मंथ के बाद जो हमारे इलाके थर में बारिशों का सिलसिला फिर से शुरू हुआ था। तो आज जो है आज बहुत ही अच्छा मौसम बना हुआ है। इस वक्त थर के मुख्तलिफ़ इलाकों में जो है बारिशों के बाद मौसम खुशगवार बन गया है। आज लोगों में, किसानों में खुशियों की लहरें आ चुकी है। तो मज़ीद वीडियो भी आपको दिखाएंगे, आज के दिन की भी वीडियो दिखाएंगे बारिश की। तो मज़ीद जो इसके लिए आप लोग देखते रहें थर न्यूज़ यूट्यूब चैनल। अल्लाह हाफ़िज़।